गज़ाला शाहीन ब्रेडफोर्ड से 40 साल इनकी उम्र है, सांस का मर्ज़ है और ड्राई स्कैन होती है। कॉल अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये हकीम साहब से मैंने पूछना था। नाम क्या है, कहाँ से कॉल कर रही हैं? जी मेरा नाम गज़ाला शाहीन है और मैं ब्रेडफोर्ड से बात कर रही हूँ। जी गज़ाला शाहीन बहन फरमाइए, क्या सवाल है आपका? मेरा सवाल है हकीम साहब, वो मेरे हस्बैंड को अस्थमा नहीं है और ड्राई स्किन इतनी ज्यादा है, 7-8 साल हो गए हैं भाई। अच्छा अच्छा हो गया है भाई। अच्छा, इस सांस के मर्ज़ के लिए क्या लेते हैं? वो इनहेलर रहते हैं जी, और वो आप इंजेक्शन देते हैं, वो जैसे ही अब उन्होंने छोड़े हैं ना तो फिर एकदम इतनी ज्यादा हो गई है कि बहुत ज्यादा हो गई है भाई। अच्छा, ये बताइए कि उनकी उम्र कितनी है? उनकी उम्र होगी 40 साल के करीब ही। आप क्या समझ? अच्छा 40 साल, ठीक है। अच्छा, उनके वजन कितना है? वजन होगा तकरीबन जी 12 स्टोन। अच्छा ये बताइए कि स्टोन। अच्छा ये बताइए मेरी बहन, उनको शुगर, ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल ऐसी कोई बीमारी है? कोई भी नहीं है बीमारी। कोई भी बीमारी नहीं है। आप प्रोग्राम देखें, मैं जिक्र करता हूँ, ठीक है। गज़ाला बहन गज़ाला शाहीन ब्रेडफोर्ड से 40 साल इनकी उम्र है, सांस का मर्ज़ है और ड्राई स्कैन होती है। अब इसके लिए देखें, एक सांस का मर्ज़ है, एक सांस के मर्ज़ के लिए ख़ास तौर पर इनके शोहर को सांस का मर्ज़ है और इसी तरीके से उनकी स्किन जो है वो ड्राई हो जाती है। देखिए जी, सांस के मर्ज़ के लिए इस मुल्क के अंदर क्या करते हैं, इनहेलर देते हैं। इनहेलर से मज़ीद खुश्की पैदा होती है, लेकिन अब जो इनहेलर पे एक दफ़ा चढ़ गया तो वो उसको उतारना बड़ा मुश्किल काम है। अब वो उसके बगैर चल नहीं सकता। इनहेलर छोड़ता है तो जान जाती है, सांस बंद होता है, तो अब क्या करें? अब इसके लिए बेहतरीन तरीका ये है कि आप सुबह नहार मुँह अदरक का जूस निकालें, अदरक को कद्दूकश करें, उसके अंदर से इसको दबाएंगे, यानी जो कद्दूकश किया हुआ है उसको दबाएंगे तो अदरक का जूस जो है उसमें से निकल जाएगा। अदरक का 1 चम्मच जूस निकाल लें, कलौंजी का तेल 1 चम्मच ले लें, शहद जो है वो 1 चम्मच ले लें अगर शुगर नहीं है। नहीं तो अगर शुगर है तो अदरक का जूस और कलौंजी का तेल, इन दोनों चीज़ों को सुबह नहार मुँह भी ले लें और रात को सोते वक्त भी ले लें। एक काम तो ये करें। दूसरा, ड्राई स्किन है तो ड्राई स्किन के लिए बेहतरीन ये है कि आप अपने जिस्म पर जैतून का तेल उसको लगाएं, पूरे जिस्म पर जैतून का तेल। बेगम साहिबा हैं तो ज़रा कुर्बानी दे दें अपने शौहर के लिए, उनके पूरे जिस्म पर तेल लगाएं या तो वो ख़ुद लगा लें, तो इंशाअल्लाह इससे क्या होगा, उनके जिस्म के अंदर जो है ड्राईपन वो ख़त्म होगा। और दूसरा ये है, गर्म पानी का इस्तेमाल कम करें। और तीसरा ये करें कि पानी का इस्तेमाल, नॉर्मल जो पीने के लिए पानी है उसका इस्तेमाल ज़्यादा कर लें। अब देखें, आप दिन में सुबह से लेकर रात तक आप कितना पानी पीते हैं। अगर पानी कम पीते हैं तो पानी की मिक़दार बढ़ा दें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपकी ये प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। अगर ना हो तो नेक्स्ट वीक दोबारा रब्ता कीजिएगा।